वाह, इतनी बड़ी थार गाड़ी है ये तो थार है। वाह, इसमें दो गुड़िया बैठी है, शायद ये कहीं घूमने जा रही है। कितनी बड़ी गाड़ी है, वाह, ग्रीन कलर की। ये आ रहा है सामने से ट्रक। वाह, इस ट्रक में तो दो बेबी बैठे हैं, क्यूट से बेबी है इस ट्रक में तो। बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। अरे रे रे रे, ओह नो, ये क्या हो गया? गाड़ी ने तो ट्रक को ही ट्रक मार दिया। इतनी बड़ी थार है ये तो। ओह नो, ये तो बहुत बुरा हुआ गुड़िया। अब क्या करें? चलो इनकी मदद करते हैं हमने गिराया इनको, हमने ही टक्कर मारी है इनके ट्रक को। चलो नीचे उतरते हैं गुड़िया। हाँ चलो चलो, मदद करनी होगी इनकी। हाँ उठाते हैं बेबी, आपको उठाते हैं, हम अभी उठाते हैं। उठाओ बेबी को, ये लो, बेबी की मदद करेंगे हम। बेबी को सीधा बैठाते हैं, इस बेबी को भी सीधा बैठाते हैं। अरे गिर क्यों रहे हो बेबी? अब ठीक है बेबी, अब इस ट्रक को खड़ा करते हैं। ये लगाओ, जो हो गया, ट्रक तो सीधा। अब इन बेबी को बिठाते हैं। सॉरी बेबी, सॉरी, हमें माफ कर दो, हमारा ध्यान कहीं और था। अच्छा ठीक है, कर दिया, माफ कर दिया। आगे से ऐसा मत करना गुड़िया। अब इनको ट्रक में बिठाते हैं। बेबी तो खुश हो गए, देखो कितने खुश लग रहे हैं बेबी। उस गुड़िया को बीच में बैठा देते हैं, दोनों गुड़िया को। इतनी प्यारी गाड़ी है, इतनी बड़ी बड़ी। ये चला गया बेबी का ट्रक, ये चली गई गाड़ी। वाह, ओह नो, ये तो मॉन्स्टर कार है। छोटी छोटी 3 कार को मॉन्स्टर कार ने कुचल दिया। ओह नो, इसको उठाओ, जल्दी से उठाओ इसको। ओह नो, मॉन्स्टर कार तुम तो बहुत मजबूत हो। कितनी बड़ी है मॉन्स्टर कार, तो देखो कितनी प्यारी भी है। देखो ये गई मॉन्स्टर कार, इनको भी भेज देते हैं, इधर निकाल देते हैं यहाँ से। चले जाओ अपने अपने घर। वाह, और इतने सारे फ्रूट्स। वाह, और ये क्या लोन आ रहा है आगे से? तो इन फ्रूट वाली गाड़ी को लगता है छीनने आ रहा है ये तो। ओह नो, ये लो। ओह, ये क्या कर रहे हो लोइन, ये क्या कर रहे हो? ऐसा मत करो, ये तो हमारे बेबी के लिए फ्रूट्स ले जा रहे हैं हम। ओह माय गॉड, सारे फ्रूट्स गिरा दिए लोइन ने तो। अरे ये तो बाघ भी आ गया, चीता भी आ गया, ये तो गेंडा भी आ गया। ओह नो, अरे ये तो 12 सिंह का हिरन भी आ गया। अरे इतने सारे जानवरों ने हमारे सारे फ्रूट खा लिए। ओह नो, अब हमारे बेबी के लिए क्या ले जाएंगे हम? बहुत गंदे हो जानवरों, तुम बहुत गंदे हो। ये भाग क्यों रहे हैं अब? ओह माय गॉड, ओह नो, सारे फ्रूट्स खा रहे हैं ये तो। इन फ्रूट्स को बचाना होगा हमारे बेबी के लिए, नहीं तो बेबी क्या खाएंगे फिर। अरे बेबी के पास तो गन पड़ी है, बेबी हम ले ले। हाँ ले जाओ ले जाओ। ये बेबी के पास गन कितनी बड़ी, कितनी सुंदर है। इनसे मारते हैं जानवरों को, हिरण को मारते हैं, ये हिरण को, ये गेंडे को, और ये चीता को। बहुत गंदे हुए इस ट्रक में डालते हैं सारे फ्रूट्स को। हमारे बेबी के फ्रूट्स है ये तो, हमारे बेबी के लिए ले जाएंगे हम सारे फ्रूट्स। वाह कितने प्यारे, कितने बड़े बड़े फ्रूट्स हैं, बहुत सारे फ्रूट्स हैं यहाँ तो। अब जाएंगे हमारे बेबी के लिए फ्रूट्स लेके। इनका क्या करें अब, इसका क्या करते हैं? और गाड़ी से कुचल दिया इनको तो। ऐसा ही होना चाहिए था तुम्हारे साथ।